माँ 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 क्या हुआ तुझे? बेटे मेरे को सांस नहीं आ रही बेटे। सांस नहीं आ रही? क्या करूँ क्या करूँ? माँ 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 ये लगा ले। मैंने हॉस्पिटल में देखा था, इससे तेरे को सांस आएगी। सांस आ रही है माँ? बेटे सांस तो नहीं, स्मेल आ रही है। स्मेल आ रही है? पापा एलगार्ड है ये। एलगट क्या होता है? हैं? अरे बेटे तेरे डैडी की याद आ गई एकदम से, मेरे को खुशबू आने लग गई उनकी।